ये हमारे पास एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है वेपराइजर। वेपराइजर आपने बहुत सारे सुने होंगे। वो प्रोडक्ट होता है जो कि आपके लिक्विड, किसी भी लिक्विड चीज को गैस बनाता है, यानी उसको स्टीम बनाता है, ठीक है, भाप बनाता है। तो भाप का बेनिफिट क्या है, आप सबको पता है कि भाप लेने से आपके नाक खुलते हैं, आपके गले में जो इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने में काम। आपको कोई भी पुरानी बीमारी है, अस्थमा है, दमा है, तो उस तरह की एलर्जिक राइनाइटिस को ठीक करता है, सिंपल। तो जैसे कि आपको अभी ठंड चल रही है, तो कॉमन कोल्ड के लिए भी ये बहुत जरूरी होता है कि शाम को सोते हुए आप इसको आराम से ले सकते हैं।